एक ऐसी बर्ड जो लगातार 2 महीने तक बिना रुके उड़ सकती है। ऐसे ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स आप इस वीडियो में जानोगे कि आपके मुंह से एक ही लाइन निकलेगी। मज़ेदार फैक्ट्स हैं यार तेरे। फैक्ट नंबर 7, रेवन्स एक ऐसी बर्ड जो ह्यूमनेटिक साउंड्स निकाल सकती है। ह्यूमनेटिक मतलब जो हम ह्यूमंस साउंड निकालते हैं वैसी साउंड वो बर्ड निकाल सकती है। फैक्ट नंबर 6, डक अपनी एक आँख खोल कर भी सो सकती है। हाँ, डक्स अपनी एक आँख खोल कर भी सो सकती है। वाओ। फैक्ट नंबर 5, ज़्यादातर जो हमरिंग बर्ड्स होती है, हमरिंग बर्ड्स, उनका वेट एक नाखून से भी कम होता है। हमरिंग बर्ड्स का वेट नाखून से भी कम होता है। फैक्ट नंबर 4, एंशियंट ग्रीक के टाइम में बर्ड्स डिलीवर करती थी दूसरी जगह पे। जो ओलंपिक गेम्स के रिजल्ट होते थे वो एक पिजन डिलीवर करता था वो दूसरी कंट्री में। बताओ, वाह, एक कबूतर के साथ भेजते थे वो। फैक्ट नंबर 3, पैरट्स लर्न कर सकते हैं एक ही समय पे हंड्रेड ऑफ वर्ड्स बोलना। पैरट्स एक ही समय पे 100 ऑफ वर्ड्स बोलने का सीख सकते हैं। फैक्ट नंबर 2, बजीज एक ऐसी बर्ड की प्रजाति है जो अपने साथ किसी दूसरे को लेकर ही उड़ सकती है। मगर अगर उस बर्ड के साथ कोई होगा तो ही वो जिंदा रह पाएगी, नहीं तो वो मर जाएगी। फैक्ट नंबर 1, इस फैक्ट से पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फैक्ट नंबर 1, ग्रेट फ्रिगेट नाम की एक बर्ड है जो बिना रुके 2 महीने तक उड़ सकती है। हाँ, बिना रुके और बिना खाए पिए 2 महीने तक उड़ सकती है। ये एक साइंटिफिक स्टडी में बताया गया था। तो ये थे आज के कुछ बर्ड्स के फैक्ट्स। मैं सोचता हूँ कि अगर आपकी वीडियो पसंद आई है, मेरे ख्याल से तो आई होगी, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और कर लिया है, और बेल आइकन भी दबा दीजिए, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वाली वीडियो शेयर करिए। थैंक्स यू।